सब्सक्राइब करें अपना यूट्यूब चैनल अपना मेडिसिन हब और प्रेस करें बेल आइकन पर लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल अपना मेडिसिन हब में, जहां पे आप पाते हैं दवाइयों के बारे में 100% सही जानकारी और संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे छोटे बच्चे में होने वाली कॉमन कोल्ड मतलब सर्दी खांसी जुकाम में यूज होने वाली दवाइयों के बारे में पूरी जानकारी, जैसे कि इन सभी समस्याओं में कौन सी दवा यूज करें ताकि आपका बच्चा जल्दी से ठीक हो जाए। तो वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि पूरी जानकारी आपको इस दवा के बारे में मिल सके। तो मैं हूं आपका दोस्त सबील अहमद और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल अपना मेडिसिन हब। तो चलिए यहां से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, तो दोस्तों सबसे पहला मेडिसिन है जेडोसेफ सीबी, जो कि 50 मिलीग्राम और 100 मिलीग्राम में आता है। तो इसका उपयोग बैक्टीरिया के कारण होने वाले इन्फेक्शन के इलाज के लिए किया जाता है। यह दवा बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक देता है और इन्फेक्शन का इलाज करता है। जेडोसेफ सीबी सिरप को इन्फेक्शन के अनुसार 5 से 14 दिनों तक लिया जा सकता है। आमतौर पर जेडोसेफ सीबी सिरप ब्रोंकाइटिस, यूटीआई मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, कान नाक गले में ग्रोथ होने वाली इन्फेक्शन के लिए प्रयोग में लिया जाता है। दोस्तों अगर जेडोसेफ सीबी 50 या 100 मिलीग्राम सिरप की डोज की बात की जाए तो 1 साल से अगर ऊपर का बच्चा तो उसे आप 5 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं। अगर 1 साल से नीचे का बच्चा है तो उसको 2.5 ml सुबह और शाम दे सकते हैं, या फिर अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार इस मेडिसिन को आप अपने बच्चों को दे सकते हैं। दूसरी दवा मैक्स्ट्रा पी सिरप, जिसकी कंपोजिशन की बात करें तो पैरासीटामोल 125 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में, क्लोरफेनारामिन 1 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में, फेनाइलफेरिन 5 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में रहता है। मैक्स्ट्रा पी सिरप एक एंटीहिस्टामिन है। यह शरीर में हिस्टामिन की कार्य को कम करता है। इसका साइनस प्रेशर, साइनस कलेक्शन, नाक गले और गीली आंखों और अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, हाई फीवर और एलर्जी को राहत देने में किया जाता है। दोस्तों अगर इसकी डोज की बात की जाए तो अगर 1 साल के बच्चा है तो उसको 5 ml दिन में 3 बार देना है, और अगर 1 साल से नीचे का बच्चा है तो उसको 2.5 ml 3 बार दे सकते हैं, या आप अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार इस मेडिसिन को यूज करें। तीसरी दवा की बात की जाए तो उसमें फ्लेक्सन सिरप, जिसकी कंपोजिशन की बात करें तो इबुप्रोफेन 100 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में, पैरासीटामोल 162 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में रहता है। फ्लेक्सन सिरप सूजन के साथ साथ दर्द का भी इलाज करता है। फ्लेक्सन सिरप में 2 नॉन स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लेमेटरी दवा मिली होती है, मतलब कि इबुप्रोफेन और पैरासीटामोल का एक कॉम्बिनेशन होता है। इसीलिए फ्लेक्सन सिरप का यूज डिस्मिनोरिया, फीवर, पेन, जॉइंट पेन, मसल्स पेन, इन सभी समस्याओं में इसका यूज किया जाता है। दोस्तों अगर इसकी डोज की बात करें तो 5 ml सुबह और शाम, 1 साल का बच्चा है तो आप उसको दे सकते हैं, और अगर 1 साल से नीचे का बच्चा है आपके पास तो उसको 2.5 ml सुबह और 2.5 ml शाम में दे सकते हैं, या आप अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। चौथी दवा है अस्थाकाइन डीएक्स सिरप। इसकी कंपोजिशन की बात की जाए तो डेक्स्टरमेथर्फन 15 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ, क्लोरफेनारामिन 2 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ, फेनाइलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड 5 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में रहता है। इसका यूज सूखी खांसी, ठंड महसूस होना, छींकना, वाटरी आइज, फ्लू, तो ये सारी समस्या जिस बच्चे में रहती है तो वहां पे इस सिरप का यूज किया जाता है। तो अगर इसकी डोज की बात करें तो अगर 1 साल से ऊपर का बच्चा अगर आपका है तो आप उसको 5 ml पूरे दिन में 3 बार दे सकते हैं, और 1 साल से नीचे का बच्चा है तो उसको आप 2.5 ml पूरे दिन में 3 बार दे सकते हैं। आप अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार इसको दे सकते हैं। तो दोस्तों ये चारों मेडिसिन का कॉम्बो बनाकर आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि इस मेडिसिन से आपका बच्चा बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा, लेकिन इसको फर्स्ट एड में ही इस्तेमाल करनी चाहिए। उसके बाद आप
एक पेडियाट्रिक डॉक्टर से एडवाइस जरूर करिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोग को बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों में जरूर से शेयर करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, खुश रहे और अपना ख्याल रखें।